हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल anujindal.in। तो आज के सेशन में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं अबाउट द स्ट्रैटेजी, द 3 मंथ स्ट्रैटेजी जिसको हम फॉलो कर सकते हैं इफ वी वांट टू क्लियर सेबी ग्रेड एग्जामिनेशन। एंड स्पेसिफिकली इट इज फॉर दोज कैंडिडेट्स, दोज एस्पिरेंट्स हु आर प्रिपेयरिंग ऑन देयर ओन, जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं। ये वीडियो उन्हीं के लिए है, बिकॉज लास्ट वीडियो में आई टॉक्ड अबाउट द स्ट्रैटेजी फॉर दोज पीपल हु आर एनरोल्ड इन द कोर्स। ओके, तो बात करते हैं 3 मंथ स्ट्रैटेजी की। ओके, बी वेरी वेरी अटेंटिव, काफी इंफॉर्मेटिव, काफी हेल्पफुल होने वाला है दिस पर्टिकुलर सेशन फॉर ऑल द एस्पिरेंट्स आउट देयर प्रिपेयरिंग फॉर सेबी ग्रेड 2023। एंड एज यू नो दैट वी एक्सपेक्ट द फेज वन ऑफ द एग्जाम टू हैपन इन जनवरी एंड एंड द फेज टू इन फेब्रुवरी एंड, द लास्ट वीक ऑफ जनवरी एंड इन द लास्ट वीक ऑफ फेब्रुवरी। ओके, तो अकॉर्डिंगली उसके अकॉर्डिंगली अब हमने अपनी स्ट्रैटेजी बनानी है। वी हैव टू प्रिपेयर द स्ट्रैटेजी taking into consideration those expected dates. चलिए start करते हैं। So practically we have now only 3 months in our hand. तो जो लोग अब तैयारी start कर रहे हैं, so they have 3 months, that is October, November, December. I know a lot of people must have already started with the preparation. Okay, but अगर अभी तक भी आपने start नहीं किया है, then also no issues, because 3 months are sufficient. Okay, if we give sufficient amount of time, 3 months are sufficient to cover the syllabus. Okay, to December 2022 तक हमको syllabus complete करना है, right? So covering syllabus of paper 2, this is most crucial. ये सबसे crucial है, because already आपको पता है phase 1 के marks count नहीं होते, phase 1 is of qualifying nature. Okay, और phase 2 में it is paper 1 English descriptive and paper 2 which is your commerce paper covering 6 subjects. तो उन 6 subjects को, that should be our primary goal, कि उनको हमें इन 3 महीनों में cover करना है। Obviously, side by side, you should also practice a little bit of English descriptive की भी practice करते हुए चलनी है आपको, और you know, phase 1, quant reasoning English and GA, that is also we have to take along with our preparation of paper 2, but this is our primary goal, this is the main focus area for all of you, paper 2, October, November, December, these 3 months we have in our hands, and in total we have 6 subjects, commerce and accountancy, costing, Companies Act, Economics, Finance and Management. Okay, we all are aware of this 6 subjects and the syllabus. So please go through the syllabus thoroughly. Syllabus को अच्छी तरह आपको समझना है, okay? Because SEBI do not ask questions outside the syllabus. 2020 में कुछ questions syllabus के बाहर से पूछ लिए थे, but in 2022 they have stick with the syllabus. तो it's better कि time भी कम है हमारे पास, that we should stick to the syllabus. बहुत extra पढ़ने की भी हमको जरूरत नहीं है, right? Now, what you can do is you can pick 2 subjects at a time. It means कि October में आप 2 subjects complete कर लो, November में you complete or you cover the next 2 subjects, and in December you cover the final 2 subjects. ठीक है? The reason I am saying so कि 2 subjects ले रहे हैं, because I hear a lot of queries from candidates and students. They say that we get bored studying the same subject. Okay, ये काफी सुनने को मिलता है मुझे students से, कि वो कहते हैं कि we get very bored, कि एक ही subject को पढ़ते पढ़ते we lose motivation, we lose track, we lose discipline. So that is why it's better that we take 2 subjects at a time, but never more than 2. 2 से ज़्यादा कभी नहीं लेना है. And if we are taking 2 subjects at a time, then most the better way of doing so is like morning you cover 1 subject and evening you cover the next subject, and you can keep this discipline throughout the month. Okay, morning mein ek subject karte jaate hain and evening mein the next subject, so it will serve 2 purpose. Syllabus bhi time pe complete hoga and you will not get bored. Okay, so picking 2 subjects at a time, now this can be your personal choice. Okay, ye aapki personal choice ke hisab se aap choose kar sakte ho which subject to pick first. Okay, generally I would recommend कि यू शुड पिक द टफर सब्जेक्ट फर्स्ट, द सब्जेक्ट इन विच यू फील यू लैक, जिसमें आपको लगता है यू आर वीक, यू शुड कवर दैट सब्जेक्ट फर्स्ट. ओके, बिकॉज ईजियर सब्जेक्ट है वो लास्ट में भी आप कवर कर सकते हो, एंड इट वुड टेक लेस टाइम फॉर यू. ओके, ऑल्दो आई हैव टोल्ड यू कि आप अक्टूबर में 2 subjects कवर करो नवंबर में, बट इफ इट केस वो थोड़ा सा एक्सीड हो भी जाता है, तो लास्ट में आप कवर अप कर पाओगे, बिकॉज आप टफर सब्जेक्ट पहले पिक कर रहे हो. ओके, इट विल गिव यू कॉन्फिडेंस. And you can pick Companies Act at the last. The reason is वो काफी factual है, काफी सारे facts याद करने होते हैं, तो अभी से पढ़ के आप भूल जाओगे. Okay, last में फिर भी हम पढ़ेंगे, तो you will still remember a lot of things. So you can pick Companies Act at the last. Okay, and specially अगर आप non-commerce background से हो, तो commerce and accountancy आप पहले pick कर सकते हो.
अदरवाइज यू कैन हैव फ्लेक्सिबिलिटी इन चूजिंग द सब्जेक्ट्स एज पर योर स्ट्रेंथ एंड वीकनेस, नो प्रॉब्लम इन दैट. ठीक है. नाउ इफ आई टॉक अबाउट द अदर एरियाज विच आर बीइंग आस्क्ड इन सेबी एग्जाम, बेसिकली पेपर वन ऑफ फेज वन एंड फेज टू. सो पेपर वन फेज वन इज QRE एंड GA, दैट इज द एप्टीट्यूड पेपर. एंड पेपर वन ऑफ फेज टू इज इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव, जिसके मार्क्स काउंट होंगे. तो QRE एंड GA क्वालिफाइंग नेचर का है, तो ऑब्वियसली 30% मार्क्स लेकर आने हैं, नॉट अ बिग डील. बट अगेन यू वुड हैव टू स्टडी फॉर दैट. और उसमें स्पेसिफिकली फाइनेंस करंट अफेयर्स को आपको अच्छे से करना है, बिकॉज फाइनेंस करंट अफेयर्स वुड ऑल्सो हेल्प यू इन द फाइनेंस सेक्शन ऑफ पेपर टू. एंड ऑल्सो इफ यू रीच द इंटरव्यू स्टेज, वहां पर भी काफी हेल्प करने वाला है. और आपकी जनरल अंडरस्टैंडिंग भी इनहांस होगी अबाउट द फाइनेंस, अबाउट द इकोनॉमी ऑफ द कंट्री. ओके, तो QRE, GA एंड इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव, दीज यू नो टॉपिक्स, दीज एरियाज कैन बी कवर्ड ऑन वीकेंड्स. ओके, वीकेंड्स में जो आफ्टरनून का टाइम आपके लिए खाली है. सो बेसिकली अगर आप एक वर्किंग एस्पिरेंट हो, सो मॉर्निंग इवनिंग टाइम यू हैव फॉर स्टडी, फॉर सेल्फ स्टडी. ओके, सो मॉर्निंग इवनिंग्स थ्रू आउट द वीक कैन बी केप्ट फॉर पेपर टू. एंड द आफ्टरनून टाइम ऑफ द वीकेंड्स, सैटरडे संडे, कुड बी केप्ट फॉर क्वांट रीजनिंग इंग्लिश GA एंड इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव. ओके, एंड इफ यू आर अ नॉन वर्किंग एस्पिरेंट, देन यू कैन यू नो डिवोट मोर टाइम टूवर्ड्स पेपर टू. पेपर टू की तरफ आप ज्यादा टाइम डिवोट कर सकते हो. ऑब्वियसली यू कैन यू नो हैव दैट लीवे, आपके पास वो एक एडिट एडवांटेज रहेगा दैट यू कैन कवर टॉपिक्स इन डिटेल. ठीक है, ऑब्वियसली दैट इज द केस. बट अगेन सिलेबस इतना भी वास्ट नहीं है कि अगर आप एक डेडिकेटेड यू नो रेगुलर स्टडी करते हो, तो इवन इफ यू आर वर्किंग एंड इफ यू आर एबल टू एक्सट्रैक्ट at least 4 hours a day, 4 घंटे आराम से निकाल सकते हो, सुबह 2 घंटे, शाम को 2 घंटे, तो यू कैन कवर द सिलेबस अगर डिसिप्लिन वे में करोगे. ओके, एंड इफ यू कवर द, इफ यू स्टिक टू द सिलेबस, यू कैन कवर द सिलेबस, नो प्रॉब्लम. देन यूटिलाइज ट्रैवलिंग टाइम, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ट्रैवलिंग टाइम होते हैं जो छोटे छोटे गैप्स होते हैं ना, लाइक इफ यू आर वर्किंग यू मे हैव सम ब्रेक्स, तो उन ब्रेक्स में, उन गैप्स में यू कैन स्टडी. ओके, एंड स्पेशली उन गैप्स में आप यू नो जनरल अवेयरनेस जैसी चीज कवर कर सकते हो. ओके, या पेपर टू को भी करना चाहो तो कर सकते हो. सो यूटिलाइजिंग द ट्रैवलिंग टाइम, यूटिलाइजिंग दोज गैप्स, ओके, जो हम वेस्ट कर देते हैं, दैट इज वेरी क्रूशियल. ओके, देन तो दिसंबर तक वी आर प्लानिंग दैट दिसंबर तक आप अपना सिलेबस कंप्लीट कर लो. ओके, दैट शुड बी द फर्स्ट प्रायोरिटी, कवरिंग द इंटायर सिलेबस, कुछ भी छोड़ के नहीं जाना है, दैट इज इंपॉर्टेंट. बिकॉज इक्वल वेटेज इज बींग गिवन बाई सेबी टू ऑल द 6 सब्जेक्ट्स, सभी को इक्वल वेटेज दी जाती है. एंड ऑल्सो न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस भी आपको करनी है. सो न्यूमेरिकल्स कैन बी आस्क्ड फ्रॉम कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी, दे कैन बी आस्क्ड फ्रॉम कॉस्टिंग, ओके, और इकोनॉमिक्स से भी आ सकते हैं. इन 3 सब्जेक्ट से देर इज स्कोप ऑफ आस्किंग न्यूमेरिकल क्वेश्चंस ऑल्सो. कंपनीज एक्ट से दे कांट आस्क न्यूमेरिकल्स. ओके, मैनेजमेंट से भी न्यूमेरिकल्स नहीं बनते. फाइनेंस से दे मे आस्क अ फ्यू न्यूमेरिकल्स, नॉट अ लॉट ऑफ न्यूमेरिकल्स, बट 1 or 2 न्यूमेरिकल्स कुड बी आस्क फ्रॉम फाइनेंस ऑल्सो. ओके, देन when till December you will be done with the syllabus part. Now January should be kept for revision and for writing mocks. Okay, see revision aap saath saath bhi karte hue chalo. Okay, because revision is not something jo end mein hi karna hai, saath saath bhi, like if you complete one chapter then you should revise that. That is the best way of you know covering the syllabus, so that we do not forget the things. But ek jo hamara फुल फ्लेज रिविजन होगा, ओके, द यू नो कवरिंग द सिलेबस अगेन, दैट शुड बी डन, दैट कैन बी डन इन जनवरी. एंड एट दैट टाइम राइटिंग मॉक्स वुड ऑल्सो बी लॉजिकल, बिकॉज सिलेबस जब कंप्लीट होता है देन ओनली द पॉइंट ऑफ राइटिंग द मॉक्स बिकम्स यू नो इंपॉर्टेंट. एंड यू नो बिफोर यू इवन स्टार्ट विद द प्रिपरेशन, यू शुड गो थ्रू द पास्ट ईयर्स फर्स्ट. सबसे पहले पास्ट ईयर्स को एक बार आप देख लेना, दैट वुड गिव यू एन आइडिया कि किस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं एंड व्हाट द एग्जामिनर इज ट्राइंग टू चेक. देखो फैक्चुअल क्वेश्चंस भी आते हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस भी आते हैं, क्वेश्चंस व्हिच विल चेक योर रैशनल थिंकिंग, दोज आर आल्सो बीइंग आस्क्ड. सो यू कैन गो थ्रू द पास्ट ईयर पेपर एनालिसिस, दोज आर अवेलेबल ऑन आवर चैनल. ओके, सो 2020-2022 सभी का आप एनालिसिस कर सकते हो. आई विल ऑल्सो पोस्ट द लिंक डिस्क्रिप्शन में, मैं उन वीडियोस के लिंक भी डाल दूंगा, द एनालिसिस ऑफ पास्ट ईयर्स 2020 एंड 2022, बिकॉज 2020 से पहले द सिलेबस वॉज इंटायरली डिफरेंट. सो देर इज नो पॉइंट एनालाइजिंग एग्जामिनेशंस और पेपर्स बिफोर 2020. ओके, एंड ऑल्सो आई विल गिव इन द डिस्क्रिप्शन द लिंक ऑफ द बुकलिस्ट वीडियो.
ओके okay, तो कहां से आप लोग पढ़ सकते हो, व्हाट आर द सोर्सेज, व्हाट आर द क्रेडिबल सोर्सेज जहां से आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है। बहुत बिकॉज लाइक सम सब्जेक्ट्स, फॉर एग्जांपल कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी एंड कॉस्टिंग, यू विल फाइंड एट अ सिंगल सोर्स, एक सिंगल बुक में भी आपको मिल जाएगा, लेकिन फाइनेंस है या कुछ सब्जेक्ट्स है, मैनेजमेंट है, तो इन सम सब्जेक्ट्स द सिलेबस इज अ लिटल डाइवर्स, तो यू माइट नॉट फाइंड द एंटायर यू नो सिलेबस इन वन सिंगल बुक, तो काफी जगह पे आपको यू विल हैव टू रेफर टू मल्टीपल सोर्सेज ऑल्सो। सो इन दिस वीडियो आई हैव मेंशन द इंटायर सोर्सेज फॉर ऑल द सिक्स सब्जेक्ट्स इन डिटेल विच यू कैन रेफर, एंड सम ऑफ द सोर्सेज आर फ्रीली अवेलेबल ऑल्सो। ओके, तो यू वॉन्ट हैव टू स्पेंड मच अमाउंट ऑफ मनी ऑल्सो इन कवरिंग द सिलेबस। ओके, सो आई थिंक दिस इज ऑल आई वॉन्टेड टू डिस्कस। ओके, सो 3 months में सिलेबस कवर करना है, एंड देन you can start with the revision and writing the mocks. Okay. So this is it from my side in this video. I would like you people to, you know, write your queries, write your comments, feedback, suggestion in the comment section. Okay. We can have further discussion on this in the comment section. Okay. Chaliye. All the very best guys. Take care. Goodbye and have a nice day.